मैं भारत वर्ष के सभी अद्बुत स्त्रियों को नमन करने के लिए उस वीर रानी का सहारा लुगा जिसने आने वाले कई सद्यों के लिए और तो कुष्रदा और शौरे के परमशिकर पर बैठा दिया आज मैं सुनाओंगा मनिकर निगा की कहानी महान कवित्री सुबद्रा कुमारी चौहान की जुवानी सिंहासन हिल उठे राजवन सोने भिकुटी तानी थी बूढे भारत में आई फिर से नहीं जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी सत संतावन में वह तलवार पुरानी थी बूंदे ले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी कानपूर की नाना की मुह बोली बहन छबी ली थी लक्ष्मी भाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी नाना के संगपड़ती थी वह नाना के संखेली थी बढची धाल कृपान कटारी उसकी यही सहेली थी वीर सिवाजी की गताएं उसकी याद जबानी थी बूंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जासी वाली रानी थी लक्षमी थी या दुरगा थी वा स्वयम वीरता की अवतार देख मरार्ठे पुलकित होते उसके तलवारों के वार नकली युद्वियों के रचना और खेलना खूब सिकार करना सैन घेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रियकलवार महराष्ट कुल देवी उसकी भी आराद भवानी थी बूंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई जहासी में ब्या हुआ रानी बन आई लक्ष्मी बाई जहासी में राज महल में बजी बधाई खुशिया चाई जहांसी में चित्रा ने अर्जुन को पाया सिवसे मिली भवानी थी बूंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहांसी वाली रानी थी उजित हुआ स्वभाग मुजित महलो में उजियारी चाई किन्तु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई तीर चलाने वारे कर में उसे चूरिया कब भाई रानी विद्वा हुई हाई विधी को भी दयाना आई निसंतान मरे राजा जी रानी सोक समानी थी बूंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहांसी वाली रानी थी बुझा धीप जहांसी का तब डलहौजी मन में हरसाया राज हडप करने का उसने या अच्छा अउस्सर पाया फोरण भेजे दुर्ग पर अपना जंडा फहराया लावार इसका वारिस बनकर ब्रिटिस राज जहांसी आया अश्टूपुर्ण रानी का देख जहांसी हुई विरानी थी बूंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहांसी वाली रानी थी अनुने विने नहीं सुनती विकट्षा सकू की माया वैपार बंदया चाहता था जब या भारत आया डल हो जी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया राजाओं नबावों को उसने पैरों ठुकराया रानी दासी बनी बनी यह दासी अब महरानी थी बूंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी ये तो जहासी वाली रानी थी चिनी राजधानी दिल्ली की लखनोचीना बातो बात कैद पेशवा था बिठोर में हुआ नागपुर का भीगात उदैपूर तंजोर सतारा करनाटक की कौन विसात जबकि सिंध पंजाब ब्रम पर भी हुआ था वजरन पात बंगाले मदरास आदिक की भी तो वही कहानी थी बूंदे ले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खोब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी रानी रोई रिनवासों में बेगम गम से थी बेजार उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकते के बाजार सरे आम निलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार नागपूर के जेवर लेलो लखनों के नौलक का हार यो परदे की इज़त परदेशी के हाथ बिकनी थी बूंदे ले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी कुटियों में भी विशम वेदना महलों में आहत अपमान वीर सैनकों के मन में था अपने पुर्खों का अभिमान नाना धुंदुपात पेशवा जुटा रहा था सब सम्मान बहिंच विली के रंचंडी का कर दिया प्रकट आवाहान हुआ यह पैरंब उन्हें तो सोई जोती जगानी थी बून्दे ले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी महलो ने दी आग जोपडी नेज्वाला सुलगाई थी यह सुतंत्रता की चिंगाडी अंतरम से आई थी जहासी चेती दिल्ली चेती लखनाव लपेटे चाई थी मेरट कानपूर पटना ने भारी धूम मचाई थी जबलपूर कोलापूर में भी कुछ हलचल उकसानी थी महायग में कई वीरवर आये काम नाना दुन्दुपात तातिया चतुर अजिमुल्ला सरनाम एहमद शाह मौलवी ठाकूर कुवर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहाश गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी बूंदे लेहर बोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली राने थी इनकी गाथा छोड़ चले हम जहासी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्ष्मी बाई मर्द बनी मरदानों में लेफटिनेंट वाकर आ पहुंचा आगे बड़ा जवानों में रानी ने तलवार खिचली हुआ द्वंद आसमानों में जख्मी होकर वाकर भागा उसे अजब है रानी थी बोंदे लेहर बोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी रानी बढ़ी काल पी आई करसो मील निरंतर पार खोड़ा ठक कर गिरा भूमी पर गया स्वर्ग ततकाल सिधार यमना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी सेहार विजय रानी आगे चल दी किया ग्वालिगर पर अधिकार अंग्रेजों के मित्र सिंद्या ने अजधानी थी बूंदे ले हर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर शेना घिर आई थी अपके जनरल स्मित सम्मुक था उसने मूँ की खाई थी काना और मंदरा शकियां रानी के संग आई थी युद्ध शित्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी पर पीछे हु रोज आ गया हाई गिरी अब रानी थी बूंदे ले हर बोलो के मूँ हमने सुनी कहाने थी खोब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन के पार किन्तु सामने नाला आया था वा संकट विशम अपार गोड़ा अड़ा नया गोड़ा था इ रानी एक शत्रुबह तेरे होने लगे वार पर वार घायल होकर गिरी सिंगनी उसे वीर गती पानी थी बूंदे लेहर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव सवारी थी मिला तेज से तेज तेज की वा सच्छी अधिकारी थी अभी उम्र कुल तेज की थी मनुझ नहीं अवतारी थी हमको जीवित करने आई बन सुतंता नारी थी दिखा गई पत सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी बूंदे लेहर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी जाओ रानी याद रखेंगे या कृतग भारत वासी या तेरा बलिदान जगावे गा सुतनता अविनाशी होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फासी हो मतमादी विजय मिटा दे गोलो से चाहे जहासी तेरा समारक तू ही होगी तू खुद अमिट निशानी थी बूंदे लेहर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मर्दानी वो तो चाहसी वाली राने थी